प्रीमियर लीग की रेस अलग ही लेवल पे चल रही है। टॉप पे आर्सेनल जो कि टाइटल जीतने वाले हैं, और ठीक ही है, बेचारों को इतने साल हो गए सेकंड आते आते। लेकिन जो असली सीन है वो स्टार्ट होता है उससे नीचे, चैंपियंस लीग क्वालिफिकेशंस के लिए। जैसे कि तुम्हें पता ही है, टॉप 5 टीम चैंपियंस लीग के लिए क्वालिफाई करेंगी और उसमें सीन अलग ही लेवल पे चल रहा है। मैनचेस्टर यूनाइटेड थर्ड पे है, वो तक चैंपियंस लीग खेलने वाले हैं, और उसके नीचे है विला जिसके 50-50 चांसेस है अगर उन्होंने अब भी अच्छा कर लिया। लेकिन जो असली सीन चल रहा है वो है लिवरपूल और चेल्सी का। दोनों ही टीम अपना पूरा दम लगा रही हैं चैंपियंस लीग के लिए, और दोनों ही टीम अपना मैच हार रही है। और वो टीम जिसके लिए मैं सबसे ज्यादा एक्साइटेड हूँ वो है टॉटनहम। भाई टॉटनहम रेलीगेट हो जाए, हम आर्सेनल का टाइटल भूल जाएंगे।